हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। और आज हम जा रहे हैं सर्दियों के लिए एक यूनिक सी रेसिपी बनाने। और इसके लिए मैंने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स, गोला, मखाने, बादाम और काजू। और ये है सफ़ेद मिर्च और धनिया। ये है 50-50 ग्राम। और उसको मैंने घी में थोड़ा सा भून लिया है और इसको हम पीस लेंगे। और ये है हमारी काजू, इनको भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे घी डाल करके। देखिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा ब्राउन कलर ही लेके आना है। और अब डाल दिया है मैंने इसमें गोला, इसे भी हल्का सा ब्राउन कलर ही लाना है। इस पर भी ज़्यादा नहीं भूनना है इनको। और अब घी में डाल दिए हैं बादाम, तो इनको भी हम भून लेंगे। देखिए इनका ज़्यादा डार्क नहीं भूनना, हल्का हल्का सा ब्राउन कलर ही लेके आना है। और अब मैं भून रही हूँ मखाने। और इस रेसिपी को आप अगर बनाएंगे तो सर्दी खांसी हो जाएगी दूर। तो सर्दियों में ये यूनिक सी रेसिपी है जो सबके घर में शायद बनती है। देखिए सब ड्राई फ्रूट मैंने भून लिया है। और अब हम घी चढ़ा करके कढ़ाई में जब गर्म हो जाए तो तब डालना है इसमें बेसन। और ये बेसन मैंने लिया है आधी किलो, 500 ग्राम। और इसको हल्की आंच पर अच्छे से भूनना है, तेज़ आंच पर नहीं भूनना है क्योंकि ये नीचे से जल भी जाता है। और देखिए इसका भी ब्राउन कलर हो गया और इसमें से भुने हुए बेसन की स्मेल आने लगी थी। और इसे डाल दिया है मैंने परात में और सभी ड्राई फ्रूट इसमें डाल दिए हैं। देखिए सारे ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और हल्का हल्का सा इसे चलाऊंगी। और इसमें डालूंगी मैं जो मैंने धनिया और सफ़ेद मिर्च पीसी थी वो। और अब एंड में डालूंगी मैं बूरा। तो जितना बेसन था उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही बूरा लेना है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो 2 गुना ले सकते हैं बूरा को। और देखिए इसको मिला करके तैयार कर देंगे और इस तरह रेसिपी हो जाएगी तैयार। तो इसको सांदा भी बोलते हैं गाँव में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। राधे राधे।